हमारा पिटाई नहीं आपको। 2-3 दिन से हम ट्राई कर रहे थे, मतलब मिल नहीं रहे थे, तो आज फाइनली हमें मिल चुके हैं। अभी सो हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर न्यू। अब तो गाइस आज के ब्लॉग में थोड़ा बाहर आया हूँ। बाहर क्या मतलब कुछ काम था, तो आरटीओ ऑफिस, तो अभी बाकी अंदर गए, मैं गाड़ी में आया हूँ, तो मैंने सोचा ब्लॉग ही बना देते हैं। तो आज का दिन काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, मतलब आपके लिए इंटरेस्टिंग होगा और मुझे वीडियो बनानी है इस गर्मी में जम्मू में। तो आज के ब्लॉग में शायद अब देखते हैं, गाड़ी का टायर जो है वो चेंज करना है, बहुत सारा काम है आज, गाड़ी के ऊपरी काम है। तो मैं आपको दिखाते जाता हूँ और आपको देखना है, और अभी लाइक कर देना। मिलते हैं आगे। ओके। A few moments later. आपके पास आपके पास नहीं, हमारा पिटाई नहीं आपके पास। ये साइज है 235-75 तो होगा ही नहीं, मुझे नहीं लगता। 70 होगा। चलो देखते हैं, इधर है आगे। A few inches later. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? अभी हमें इधर टायर मिल चुके हैं। काफ़ी दिन से हम, मतलब 2-3 दिन से हम ट्राई कर रहे थे, मतलब मिल नहीं रहे थे, तो आज फाइनली हमें मिल चुके हैं। अभी लगाते हैं ये। तो गाइस आप पहले वाले देखो कितने खींचे हुए हैं टायर, बिल्कुल प्लेन। A few moments later. हमारे टायर जो है वो रेडी हो चुके हैं, रेडी हो रहे हैं, हो चुके नहीं है, रेडी हो रहे हैं। तो हमारी गाड़ी उधर लगी हुई है थोड़ा पीछे, तो अभी यहाँ से लेते हैं ये बना के टायर, फिर उधर पहुँचाते हैं। और लोकेशन जो है वो गुरुद्वारा श्री गुरु सिंह सभा, जो गुरुद्वारा यहाँ पे है गांधीनगर में, तो वो आ सकता है और टायर ले सकता है। हमारे पुराने टायर और जो नए हैं वो कुछ इस तरह के हैं। कितना डिफरेंस मैन, कितना डिफरेंस, ये देख रहे हो आप, बिल्कुल घिस गए हैं। अब मज़ा आएगा गाड़ी चलाने में। भाई साहब, ये और ये 2 टायर जो है वो लग चुके हैं, अभी पीछे वाला लग रहा है। बिल्कुल शाइन दे रहा है टायर, बिल्कुल नया टायर। A few inches later.
है।